हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मधुलिका कश्यप एंड आई एम मधुलिका। और आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी जो बहुत काम की है। एक्चुअली ये एक छोटी सी रेमेडी है और ये उन लोगों के लिए होती है जिसे आपने देखा होगा कई बार वेदर चेंज होता है। जैसे आजकल वेदर चेंज का जो सीजन है वो स्टार्ट हो चुका है, ठंड बढ़ती जा रही है धीरे धीरे करके। और किसी भी मौसम में अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है जो कि मैं आज आप लोगों को बताऊंगी, तो ये रेमेडी जो है ये बहुत ही ज्यादा यूजफुल होती है। इसमें आपको किसी दवाई की या किसी भी आयुर्वेदिक मेडिसिन की इस तरह से जरूरत नहीं होती। ये सिंपली आपके लिए बहुत ही रामबाण तरीके से काम करती है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी वो प्रॉब्लम क्या है। वो प्रॉब्लम ये होती है कि आपको एक अजीब सी खांसी होती है, धसक वाली खांसी, जिसको बोलते हैं कि आपको कफ भी नहीं आता है और आप ये भी नहीं कह सकते कि आपको प्रॉपर खांसते खांसते आपका बुरा हाल हो गया कि बहुत तेज वाली खांसी है, ऐसा भी नहीं होता। वो एक बीच की ऐसी खांसी होती है जिसमें कि आपको हल्की हल्की ऐसे धसक आती रहती है। उसमें आपको पूरी तरीके से ना खांसी होती है, ना आपको सूखी खांसी है और ना ही कफ वाली खांसी होती है। उसके लिए आपको समझ में नहीं आता। कई बार आप अदरक शहद लेते हैं या कई बार आप कुछ देसी इलाज भी करते हैं, कई बार डॉक्टर से जो कि एलोपैथिक मेडिसिन वगैरह सब ले लेते हैं, काफी ट्रीटमेंट करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपको उस चीज से आराम नहीं पड़ता। और सबसे ज्यादा दिक्कत तब होती है जब आप किसी से बात करते हैं, किसी के यहाँ जाते हैं या फिर आप रात को सोने के लिए बेड पर जाते हैं, तब भी ये जो हल्की हल्की धसक की वाली खांसी होती है ये बहुत परेशान करती है, क्योंकि इसकी वजह से आपको नींद नहीं आती। पहली बात तो ये। दूसरी बात, खासकर जब ये प्रॉब्लम बच्चों के साथ होती है तब तो बहुत ही ज्यादा ये एकदम परेशानी की बात हो जाती है, क्योंकि बच्चों को कितना आप एंटीबायोटिक दोगे, कितना आप उनको मेडिसिन दोगे, ये भी एक बड़ा इश्यू रहता है। तो उसके लिए एक बहुत ही रामबाण जो ट्रीटमेंट है वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और ये कोई ये एक छोटी सी रेमेडी है एक्चुअली, और ये टेस्टेड है और ये बहुत ज्यादा कारगर है। चलिए शुरू करते हैं इस रेमेडी को। इस रेमेडी में क्या होता है, जो अमरूद होते हैं, अमरूद का जो पेड़ होता है उसमें अमरूद के पत्ते होते हैं छोटे छोटे। छोटे इन द सेंस आपने देखा होगा जो बड़े बड़े पत्ते होते हैं पुराने, उनकी बात मैं नहीं कर रही हूँ। जो पत्ते अभी निकले होते हैं उनकी जो लंबाई होती है वो एक उंगली से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, वो मुलायम वाले पत्ते होते हैं। और जो नए और ताजे पत्ते निकले हुए होते हैं उनकी बात मैं कर रही हूँ। तो वो आपको अमरूद के पत्ते जो है अगर आपको कहीं से मिल जाए तो आप वो अमरूद के पत्ते ले लीजिए, बिल्कुल छोटे वाले, एकदम नाजुक होते हैं, बहुत पतले होते हैं, सॉफ्ट होते हैं वो बहुत ज्यादा पत्ते। वो 2 से 3 पत्ते आप ले लीजिए और उन पत्तों को आप अच्छे से धोकर और मुंह में रख लीजिए। और उसके बाद आप उसके ऊपर सिर्फ उतने ही दांत को चबाएं, उतना ही उसको चबाएं, मतलब दांत लगाने हैं उन पत्तों पर जितने में कि आपको उन पत्तों का जो रस है वो धीरे धीरे करके आपके गले से नीचे उतरने लगे। मतलब आपको उन पत्तों के ऊपर पहले दांत से हल्का सा चबाना है और फिर उन पत्तों को गाल के साइड में रख लेना है। और जैसे जैसे आप उस पत्ते को रस जो है वो आपके सलाइवा के थ्रू आपके गले के अंदर जाने लग जाएगा, ये आपकी जो प्रॉब्लम है इससे आपको बहुत जल्दी निजात मिलेगा। अगर आप इसको दिन में 2 से 3 बार कर लेते हैं तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है। और रात को सोने के टाइम पे ये आपको इंस्टेंट रिलीफ दे देगा अगर आप इस चीज रेमेडी को अपनाते हैं। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए। और फिर क्योंकि अभी क्वेश्चन आंसर्स जो है वो बहुत ज्यादा इकट्ठे हो गए हैं, स्पेशली जो मैंने रिवर्स T3 का टेस्ट के बारे में जो आप लोगों को बताया था उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स है वो बहुत ज्यादा इकट्ठे हो चुके हैं। उनके कुछ के आंसर्स तो मैं कमेंट बॉक्स में दे चुकी हूँ, लेकिन कुछ लोगों के आंसर्स अभी देने बाकी हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में उन सब चीजों को मैं शेयर करूंगी। और एंटीबॉडीज टेस्ट के भी जो कुछ चीजें हैं उसके बारे में भी काफी आपको बताना है, और कुछ लैब टेस्टेड पैटर्न्स जो मैंने आप लोगों को बताए थे, एक बताया है और उसके अलावा और भी आप लोगों को बताने हैं। तो फिर मिलूंगी मैं अपने नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस रेमेडी को जरूर ट्राई कीजिए जो मैंने आप लोगों को बताई है, लेकिन पत्ते हमेशा धुले हुए और साफ होने चाहिए। और फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय।